दोस्तों, क्या हो अगर हमारे बच्चे बीमार ना पड़े और उनकी इम्यूनिटी इतनी स्ट्रांग हो कि कोई भी इन्फेक्शन का चांस ना हो या कम हो। नहीं, मैं कोई इम्यूनिटी बूस्टर बताने नहीं आई हूँ, लेकिन हमारे घर में कुछ सामान ऐसे रहते हैं जो काफ़ी सारी बीमारियों को हमसे दूर रख सकते हैं और हमें बस यह पता नहीं होता है कि इन सारी चीज़ों को हमें कैसे यूज़ करना है। तो देखते हैं आज ऐसी ही एक होम रेमेडी जो बच्चों को देने से उनकी सर्दी कफ में बहुत हेल्पफुल होती है और उनको बीमारियों से भी दूर रखती है, उनकी इम्यूनिटी बढ़ाती है और उनके ब्लड को भी प्योरीफाई करती है। हेलो एवरीवन, वेलकम टू जोजोस रेसिपी कलेक्शन। तो देखते हैं हमें इसके लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स लगने वाले हैं। यहाँ मैंने लिए हैं 4 पान, जिसको हम मीठा पान भी बोलते हैं, और मैंने यहाँ लिया है थोड़ा सा अदरक, थोड़ा सा अजवाइन, थोड़ा सा गुड़, थोड़ा सा कत्था, थोड़ा सा जायफल, थोड़ी सी लौंग, 1 लौंग ली है मैंने यहाँ पर, और थोड़ी सी इलायची। तो यहाँ मैं पान को बारीक बारीक पहले काट लूंगी। इस तरह से फोल्ड करके हम उसको बारीक बारीक पान को काट लेंगे। इस तरह से हम सारे जो हमने पान लिए हैं सबको ऐसे बारीक बारीक कट कर लेंगे। और ये कोई दवाई का रिप्लेसमेंट नहीं है, ये जस्ट होम रेमेडीज है जिससे हम बच्चों को देकर उस बीमारी को, उस चीज को हम थोड़ा सा कम कर सकते हैं। लेकिन अगर बच्चे बहुत ज्यादा बीमार है तो हमको डॉक्टर के पास तो जाना ही पड़ता है, लेकिन हम इन सारी चीजों से बच्चों की बीमारियों को कुछ हद तक कम कर सकते हैं और इम्यूनिटी को बढ़ा सकते हैं। तो ये पान हमने बारीक बारीक काट लिए हैं। अब ये पान को हम इसमें खलबत्ते में डाल के इसको कूट लेंगे बारीक बारीक। और साथ में ये जो सारा सामान हमने लिया है, गुड़, कत्था और जायफल, लौंग, इलायची, अदरक और अजवाइन, इन सबको भी मिक्स करके इसमें कूट लेंगे, लेकिन गुड़ सबसे लास्ट में हम ऐड करेंगे। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले मैं इसमें डालूंगी अदरक, अब मैं डालूंगी ये अजवाइन। ये सारी चीजें हम डाल लेंगे धीरे धीरे। लौंग, इलायची, कत्था, जायफल, ये सारी चीजें हम ऐड कर लेंगे इसमें और सभी को साथ में हम क्रश कर लेंगे, कूट लेंगे। अब इसके बाद में हम ये जो पान है ये इसमें ऐड करके ये भी मिक्स कर लेंगे, कूट लेंगे। आप चाहे तो ये सारी चीजें मिक्सर में भी बारीक कर सकते हैं। तो इस तरह से हम सारी चीजें मिक्स करके कूट लेंगे और सबसे लास्ट में हम गुड़ ऐड करेंगे। वैसे ये जो पान है ये सर्दी खांसी में तो बहुत फायदेमंद रहता है, साथ ही ये इम्यूनिटी बूस्टर है और हमारे ब्लड को भी प्योरीफाई करता है। ये जो पान हमने लिया है ये, और ये जो गुड़ हम बाद में ऐड करेंगे। वैसे तो आपने सुना ही होगा गुड़ में आयरन भी बहुत रहता है और ये गुड़ जो है ब्लड को प्योरीफाई भी करता है। तो अब देखिए हमारा पान कूट के इस तरह से हो जाएगा। अब हम इसमें गुड़ ऐड करेंगे। अब हम लास्ट में इसमें थोड़ा सा जो हमने गुड़ लिया था वो ऐड करेंगे। अब सभी को हम फिर से मिक्स करेंगे। गुड़ डालने के बाद में पान और गुड़ अच्छे से मिक्स हो जाते हैं, तब तक हमको इसको क्रश करना है अच्छे से। और गुड़ अपने आप ही पानी छोड़ने लगेगा इसमें, तो ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा गुड़ में। तो अब ये पान और गुड़ हमारा पूरी तरह से मिक्स हो चुका है। सारी चीजें जो हमने ऐड की थी सारी मिक्स हो गई है। अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफर कर लेंगे और आप इसको फ्रिज में 8 दिन के लिए स्टोर कर सकते हो।
मैं इसे एक बोल में ट्रांसफर कर लूंगी। आप देख सकते हैं ये बनकर रेडी है। तो ये पूरी तरह से रेडी है हमारी होम रेमेडी। इसमें बच्चों को अगर सौंफ पसंद हो तो आप थोड़ी सी इसमें से सौंफ भी डाल सकते हैं। तो ये पान बच्चों को जब ज्यादा सर्दी खांसी हो जाए तब आप एकदम थोड़ी सी क्वांटिटी में 1 साल से ऊपर के बच्चों को दे सकते हैं। लेकिन फिर भी आपको पहले बच्चों को देने से पहले आप उनको थोड़ा सा देकर देखिए, उसके बाद में उनको थोड़ी सी क्वांटिटी बढ़ा के दें। हमको बस इतना सा ही स्पून में लेना है और दिन में 1 ही बार देना है, इतना सा। और अगर बच्चों को पसंद आए और बच्चों को अगर सूट होता है तो आप दिन में 2 बार भी इतना दे सकते हैं, सुबह और शाम को, जिससे कि बच्चों की सर्दी खांसी काफी हद तक कम हो जाती है। अगर आप ये होम रेमेडी ट्राई करते हैं तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। और अगर आपको ऐसी और भी होम रेमेडीज या रेसिपीज आपको पता हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। आगे और होम रेमेडीज और रेसिपीज देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।